जी अस्सलाम वालेकुम भाईजान, तोरा भिरा मोहम्मद हाशिम, मेरा यूट्यूब चैनल है अमन कैटल फार्म। अल्हम्दुलिल्लाह भाईजान, अज 5 जानवर दिखेंदे पे, एक वच्छी है तो 4 वच्छे न। और ये वहीं तैयार सन 2028 29 वहीं माल तैयार थी सी। और अल्हम्दुलिल्लाह जहाँ जानवर तो दिखेंदे पे टॉप क्लास क्वालिटी के जानवर और लाजवाब शही दिखे सो। अल्हम्दुलिल्लाह जी शायद तो देखो वो शायद हो सी मेरा सरदार। सब तो पहले तो कोई बच्चा दिखेंदे पे है, पांडा बच्चा, सलगर दा बच्चा, चीते परंटेज, चीते परंट दे विच जेहड़े पाटनी दे चीते परंटेज हैं। चेहरा फेस पांडे च, नस्ल चेक कर, नस्ल पता नहीं जिवें सहीवाल दी नस्ल होवे। बाकी अल्हम्दुलिल्लाह बच्चा भाईजान V8 दा बच्चा, कमाल दा बच्चा मेरा सरदार। जी शायद तो वो शायद हो सी मेरा सरदार मेरा सोना। बच्चे को चेक कर, पहले बच्चे की क्वालिटी चेक कर, बच्चे की नस्ल चेक कर, बच्चे की उम्र कितनी है मेरा भिरा। बच्चे की उम्र है अज 10 महीने 1.5 होना थी गया, 10 महीने 1.5 होना बच्चा थी गया अल्हम्दुलिल्लाह। बाकी भैया ये बच्चा दिखाने पे मेरा भिरा तो बिदामी बच्चा, बिदामी बच्चा भाईजान ब्राह्मण सलगर का बच्चा है। और अल्हम्दुलिल्लाह बच्चा थोड़ा खाली आ गया, थोड़ा लिसेरा है बच्चा। बाकी बच्चे की उम्र 10 महीने है तो बच्चा फ़कत लिसा ही है, बच्चा दूध नहीं पीता होया, बच्चे की माँ मर गई है ता बच्चा थोड़ा लिसा है। गुलाबी परंटेज ब्राह्मण का बच्चा, इन बच्चे उम्र में 11 महीने। और जी तो शायद सजा शायद सी मेरा सरदार, जी क्वालिटी सी ब्राह्मण का बच्चा है तो बच्चे का उम्र 11 महीने, बच्चे का वजन 6 मन गोश्त का। चल मेरा बच्चा चल, शाबाश। भैया ये आ गया V8 का बच्चा, V8 का बच्चा सही। बच्चे की उम्र है 9 महीने दी, कमाल का बच्चा मेरा सरदार अल्हम्दुलिल्लाह। जो तो जानवर दिखेंदे पे हैं ये 2028 29 वहीं तैयार थी सन तो वाल इन्होंने आ सन मज़े, वाल इन्होंने गाली थी सन। भई है गई बच्ची आ गई, बच्ची की नस्ल सहीवाल दी है, हुसन लाजवाब है, गुलाबी परंटेज है, नस्ल भरपूर है बच्ची है। बच्ची की उम्र पूरी साल थी गई, अज 1 साल की बच्ची है मेरा भिरा। तो बच्ची का वजन भी गोश्त को 4.5 मन। बाकी अल्हम्दुलिल्लाह भाईजान अपना तो लाला कम है माल देवन का तो माल घिनण का। असा तो लाला माल देंदे हैं तो घिनने हैं, सारे या कारोबार है अल्हम्दुलिल्लाह। असा केड़ा माल को पाल दे असा रखते हैं, असा माल ताज़ा घिनने हैं, ताज़ा विचेने। और मेरे भिरावां को कोई चंगी तो चंगी शायद कोई खड़ी हो क्वालिटी वाली सा को याद करे, सा को वीडियो भेजो, असा इंशाल्लाह माल घिनसूँ। और कहें मेरे दोस्त को भिरा को कोई जानवर पसंद आ वेंदा है, कोई जानवर पसंद आ असा विचेने मेरा भिरा। और सारे नाल फोन से रब्ता करे सो फोन से दे सकते हैं। और मौके से जानवर देखना हो सी मौके से साडा फार्म की लोकेशन तो घोष पई, जिला लोधरा, तहसील किरोड़ पक्का, तहसील किरोड़ पर अमन कैटल फार्म, अमन कैटल फार्म अल्हम्दुलिल्लाह। और जिस टाइम तो दिल करे मेरा भिरा मौके से जानवर का विजिट कर सकते वे। और कोई बंदा फोन से कॉल से जानवर घिनसी इंशाल्लाह उड़े सन। और जी शायद ऐसे सूँ वो शायद सी वो क्वालिटी हो सी, अगर वो शायद ना होवे जानवर वापसी साडा, अगर वो क्वालिटी ना हो जानवर वापसी साडा। और जानवर 1 मिनट वास्ते कोई आंदा ना यानी कि 1.5 लाख का, कोई लोग रेट 18 लाख का 20 लाख का, गलत हो सी। असा जानवर जो 1.5 लाख सी अस 10.5 और 11 दे सकते हैं। और जानवर जो 50 लाख तो 51 लाख तक वेच सकते हैं। और जो जानवर 80 लाख तो 81 लाख तक वेच सकते हैं। असा 1,50,000 तो तले हो सी वो जानवर तोड़ा हो सी। अगर जानवर तो घर पहुँच वजे जानवर तो महंगा लगे, जानवर वापसी साडा मेरा सरदार। और पूरे पाकिस्तान दे विच इहो समी गाल कोई ना करे मेरा सरदार। तो गरीब भिरा मोहम्मद हाशिम तो कोई आता पे। ठीक है, अल्लाह हाफिज़।